मैं आनंद विहार रेलवे स्टेशन पे आया था और बहन जो यहाँ पर आने की देखो पर्ची कटी 20 रुपए की। तो 20 रुपए की पर्ची मैंने नहीं कटवाई। मैंने कस्टमर से बोला कि आप ही कटवाओ, वैसे पर्ची को मैं नहीं कटवाऊँगा। और आप यहाँ पे देख सकते कितनी ज़्यादा भीड़ हो रही है मेट्रो इनकी रेलवे स्टेशन पे। अब देख रहे हैं हमारा ऑर्डर अगला कहाँ का बज रहा है। यहाँ पर बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन भाग दौड़ की ज़िंदगी भाई। देखो कोई आ रहा है कोई जा रहा है, देख रहे हो। दिल्ली की गली तो देखो भाई कैसी गली है यार। यहाँ अजीब सा लग रहा है, भयानक सा लग रहा है मुझे।